ਜਦੋਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਅਗਿਆਨ ਦਾ ਹਨੇਰਾ ਛਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਇਨਸਾਨ ਆਤਮਕ ਗਿਆਨ ਅਤੇ ਪਰਮਾਤਮਿਕ ਗਿਆਨ ਵੱਲੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਕੇ ਅਗਿਆਨ ਦੀ ਡੂੰਗੀ ਖਾਈ ਵਿੱਚ ਡਿੱਗ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਹ ਈਸ਼ਵਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਕੇ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਪੂਜਾ ਵਿੱਚ ਵਿਅਸਤ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਈਸ਼ਵਰ ਨੇ ਇਸ ertid उत्ते श्री गुरु नानक देव जी ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂਆਂ ਅਤੇ ਭਗਤਾਂ ਨੇ ਇਹ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਭ ਤਾਂ ਉਸ ਈਸ਼ਵਰ ਦੇ ਦਾਸ ਹਾਂ ਇਹ ਠੀਕ ਵੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਈਸ਼ਵਰ ਕਦੇ ਜਨਮ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ वह समा समा उत्ते अपने पैगंबर भेजता ही रहता है पर इत ध्यान देने लायक गल यह है कि असी इंसान उस पैगंबर के पैगाम ना अपना के उस पैगंबर की पूजा ही व्यसत हो जाते हैं अमूल जीवन निद नष्ट कर देंगे हाँ सानू तो केवल उस पैगंबर के पैगाम ही अपने जीवन में उतारण की कोशिश रोज़ करनी चाहती है गुरबाणी सारे गुरुबान सारे भगतान आदि ने इस गल उ जोर दिता है कि सानू केवल केवल ईश्वर वाहगुरु राम का ही नाम जपते हुए शुभ कर्म करते रहने चाहिए हम ईश्वर जो कि सारी सृष्ट दे कान, कान विच समाया होया हैक मौजूद है, है। उसनों अपने अंदर ही खोजना चाहिए है ना कि वन भटकते हुए भगवावेश धारण करके उसू खोजना चाहिए है इंसान गृहस्थ रेदे हुए भी उसू पा सकता है इतने ये दसना जरूरी है कि जेकर असी होर पूजा ही व्यसत रहेंगे सारे प्रकार के कर्मकांड आदि करा ईश्वर का नाम नहीं जपांगे तो ये सारे किए गए सारे कार्य व्यर्थ हैं और समा अते पैसा बर्बाद करावा सानू कुछ भी नसीब नहीं होगा ना तो इस लोक ना ही परलोक असी चौरासी लख जूनिया ही भटकते रहेंगे असी ईश्वर वाहगुरु में आदि उत्तर टूबद फिरते हाँ पर सार ही होंगे है सानू इस पत्थर तीर्था उत्तर लभण की बजाय अपने दिल्च अपने कटि यानी कि शरीर विच ही खोजना चाहिए है ईश्वर वाहगुरु एक एक है एक एक पाने लू भी एक बनना होगा इसका मतलब यह है कि ईश्वर वाहगुरु के गुण तारण करने होकर असी एकांत उसका नाम जपते हाँ तो असी उस समय एक एक ही होंगे हाँ इसलिए तुम व्यर्थ कर्म सम बर्बाद ना करते हुए उस ईश्वर का नाम जपो हूँ प्रश्न उठता है कि अखीर ईश्वर है कि साड़ा विश्वास है कि जेकर श्री गुरु नानक देव साहिब जी का यह पूरा इतिहास जेकर तुसी पूरे ध्यान के न पढ़ लवोगे तो हानु इस प्रश्न का जवाब अपने आप ही मिल जाएगा कि अखीर ईश्वर वाहगुरु की है श्री गुरु नानक देव जी का जन्म प्रकाश पहली बैसाख शुक्ल पक्ष पूर्णमाशी दिन सोमवार सनवत पंद्रह सौ छब्बी बिक्रमी सं चौदह सौ उनत्तर अदी रात सातवें पहिरकार श्री चंद पिता मेहता कालू दे घर माता तृप्ता की कुख वालों होया उस नगर का नाम उस समय रायपोए की तलवी थी उसके बाद श्री गुरु नानक देव जी जन्म होने वालों ननकाना साहिब पै गया ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਜਨਮ ਹੋਣ ਉਤੇ ਸਾਰੇ ਨਗਰ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਵਾਜੇ ਵਜਾਏ ਗਏ ਅਤੇ ਆਕਾਸ਼ ਵੱਲੋਂ ਦੇਵਤਾਵਾਂ ਨੇ ਫੁੱਲਾਂ ਦੀ ਵਰਖਾ ਕੀਤੀ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਉਪਜਾਤੀ ਬੇਦੀ ਸੀ। ਤੁਹਾਡੀ ਵੱਡੀ ਪੈਣ ਦਾ ਜਨਮ ਸਨ 1464 ਈਸਵੀ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਨਾਨਕੀ ਸੀ ਜੋ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਦੇ ਨਾਮ ਵੱਲੋਂ ਜਾਣੀ ਗਈ। ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜੀ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤ ਕਰਤਾਰ ਸਤ ਕਰਤਾਰ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ। नानक के प्रसूति कारज में दई दौलता ने सहायता की दई दौलता के कथन अनुसार ननहान बच्चा ने रोन के स्थान उत्तर हसते हुए मनुख समाज प्रवेश किया पिता कल्याण चंद जी ने अपने पांधा पंडित हरिदयाल जी वालों पुत की जन्म पत्थरी बनवाई तो उन्होंने भविखबाणी की बालक ग्रह नक्षत्रा के अनुसार कोई सुंदर ज्योति दिवज ज्योति वाला पुरख होगा कुछ दिनों बाद शुभ लगन वेख के पंडित जी ने बालक नु नानक नाम दिता पर पिता कालू जी ने आपत्ति की थी कि इस दी वड्डी भैन का नाम भी नानकी है तो पंडित जी कह लग गई ए संजोग की गल है कि नाम राशि भी उही बनती है इसलिए मैं मजबूर हाँ क्योंकि दो पवित्र रूहां का ते घर योग है